বিহারে যেভাবে এসআইআর হয়েছে এই বাংলায় এল সহ অন্যান্য রাজ্যতেও এসআইআর হবে এটা নির্বাচন কমিশনের একটি লজিক্যাল প্রসেস এতে কেউ যদি বাধা দেয় বললেন হর্ষবর্ধন শ্রীলা অন্যদিকে ব্যারাকপুরের সংসদ পার্থ কোনো বৈধ ভোটার যদি এসআইআর থেকে বাদ যায় তাহলে এই রাজ্যে আগুন জ্বলবে এই বক্তব্যে তিনি বলেন এটা রাজ্যে হিংসা ছড়ানোর জন্যই করা হচ্ছে তা একদম করা উচিত নয় আজ শ্যামনগরে বিজেপির এক বৃক্ষরোপণ কর্মসূচিতে উপস্থিত হয়ে সাংবাদিকদের মুখোমুখি হয়ে কথা বলেন তিনি

फेक वोटर्स हैं कई के मतलब तीन चार आईडी कार्ड्स हैं आधार कार्ड्स हैं कई लोग जो गुजर गए हैं उनके आधार कार्ड चला रहे हैं कई लोग जो किसी इलाके से निकल गए हैं उनके आधार कार्ड भी चला रहे हैं तो ये सब देखते हुए इलेक्शन कमीशन हमारा भारत के इलेक्शन कमीशन ने एक निर्णय ले लिया है कि एक मतलब इलेक्ट्रल रोल्स का रिव्यू होगा और ये मतलब जो मुझे लगता है लॉजिकल प्रोसेस है क्योंकि हर एक देश में जो कि लो, लोकतांत्रिक देश हो उसमें जितने भी नागरिक हैं हमारे जैसे नागरिक साधारण नागरिक को चाहिए कि जो भी वोट वोट डालते हैं तो फ्री एंड फेयर वोट होना चाहिए और फेक वोट दूसरों के नहीं होना चाहिए इस इस इससे क्या होता है कि जो निर्णय होता है वो अच्छा होता है सही होता है गलत नहीं होता है तो ये इंसाफ को न्याय में ले आने के लिए इलेक्शन कमीशन ने एस आई आर रखा है ये अच्छा चीज है और हम इसके मतलब पूरी तरह सहमत है और समर्थन करते हैं हम थोड़ी कह रहे हैं गलत वोट मतलब जो सही वोटर है उनको हटा दें जो गलत वोटर्स हैं जो फेक वोटर्स हैं उनको हटाने में क्या हर्ज है अभी कोई इस, इसके खिलाफ तो कोई कह नहीं सकता ना तो स्टेट गवर्नमेंट कह सकती है ना तो तृणमूल कह सकते हैं ना तो हम कह सकते हैं जो सही वोट है वो तो जरूर आएगा जो गलत वोट है फेक वोट है उसको निकाल देंगे यही तो है एस आई সন্দীপা হোটেল অ্যান্ড রিসর্ট কোলাঘাট পূর্ব মেদিনীপুরে সেরা গন্তব্য আরামদায়ক রুম সুস্বাদু খাবার প্রাকৃতিক পরিবেশের সেরা অভিজ্ঞতা এখন সন্দীপা হোটেল অ্যান্ড রিসর্টে যোগাযোগ করুন এইট সিক্স ফাইভ ডবল থ্রি ফাইভ সেভেন সিক্স ওয়ান এইট নাম্বারে সকলকে জানাই শারদীয় শুভেচ্ছা অভিনন্দন আপনারা দেখছেন সংবাদ শিরোনাম ডিজিটাল মাথা উঁচু করে এগিয়ে চলার শপথ